القلب إيمانا ويبقى العقل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة وإما قال من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويظهر الجهل ويشرب الخمر ويظهر الزنا ويقل الرجال ويكثر النساء حتى يكون للخمسين امرأة القيم الواحد. آج کا میرا ٹاپک دوسری شادی کے حوالے سے ہے، اور ان بہنوں کے نام پیغام ہے جو اپنے شوہروں کو دوسری شادی سے روکتی ہیں. سب سے پہلے میں ایک محترمہ کی چند باتیں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. میں جانتا نہیں ہوں، واٹس ایپ کے ذریعے مجھے موصول ہوئیں اور ان محترمہ نے بڑی پیاری باتیں کی، تو سوچا آپ کے سامنے بھی ان کی باتیں جو ہے نا رکھوں. سب سے پہلے آپ سنیں وہ ذرا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ لڑکیاں کتنی زیادہ ہو رہی ہیں اور کتنی ان کی ایج ہو رہی ہے اور ان کی شادیاں نہیں ہو رہی نا. آپ اپنے خاندان میں بھی دیکھیں، ارد گرد بھی دیکھیں گے، فیملی میں بھی یہ ہو رہا ہے. اگر آپ کی چار بیٹیاں تو ایک بیٹا ہے، دو بیٹیاں تو دو بیٹے ہیں، تو بچیاں زیادہ ہو رہی ہیں اور بچے جو ہیں وہ کم ہیں. اب گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں جو ان کی ایج اتنی زیادہ ہو رہی ہے، اور جتنے بھی مرد ہیں میں تو یہ کہوں گی کہ جو افورڈ کر سکتے ہیں لڑکیوں کو دل بڑا کرنا چاہیے، انہیں اجازت دینی چاہیے کہ وہ دوسری شادی کریں. ایک تو یہ حلال بھی ہے اور اللہ پاک رزق میں مزید برکت ڈالتا ہے اس سے. اور آپ دیکھیں کہ جو لڑکیاں نہیں برداشت کرتی، آپ دیکھیں آپ لوگ یہ تو برداشت کر لیتی ہیں کہ آپ کا جو شوہر ہے وہ باہر کسی دوسری لڑکی کے ساتھ تعلق رکھے، ریلیشن رکھے، یا چار پانچ سال اس لڑکی کو اسی طرح سے رکھی رکھے، تو لیکن نکاح نہ کرے. یہ آپ لوگوں کی عورتوں کی بڑی بری بات ہے. آپ دل بڑے کریں، آپ انہیں بولیں کہ ٹھیک ہے جی آپ شادی کریں. اور مردوں آپ لوگوں کا بھی کام بنتا ہے کہ آپ بلا وجہ جو ہے وہ لڑ بھی پڑتے ہو، بول بھی پڑتے ہو، عزت پہ بھی بولتے ہو، غیرت پہ بھی بولتے ہو، اور عورتوں کے حقوق پہ بھی بولتے ہو. لیکن جہاں پہ یہ ناانصافی ہے کہ آپ باہر کسی عورت کے ساتھ اسی طرح سے تعلق رکھو یا ریلیشن رکھو لیکن آپ اس کو بیوی نہیں بناتے، نہیں ایکسیپٹ کرتے. کچھ لوگ تو کہتے ہیں جی ہمارے خاندان میں ایسا نہیں ہوتا، ہماری بیوی ایک ہی ہوتی ہے. جب آپ لوگوں کی بیوی ایک ہوتی ہے تو پھر باہر بھی آپ کسی کے ساتھ نہ رکھیں نا. دیکھیں، اور جو عورتیں، میں انہیں یہ کہوں گی کہ آج آپ نہیں برداشت کرتی ہیں کہ یار ہمارا شوہر دوسری شادی کریں، ہم اس عورت کو کیسے برداشت کریں گی، تو کل تک جب آپ کی بیٹیاں بڑی ہوں گی تو ان کا آپ کیا کریں گی؟ آپ مجھے بتائیں نا، کیونکہ بچیوں نے بھی تو بڑے ہونا ہے نا. ہماری بچیاں جب تک کل تک جب بڑی ہوں گی، آج دوسروں کی بچیوں کو ہم ایکسیپٹ نہیں کر رہے، کل ہماری بچیوں کا بھی وہی ٹائم آنے لگا ہے کہ شادیاں نہیں ہوں گی، عمریں زیادہ ہو جائیں گی. تو میں یہ کہوں گی کہ آپ اس کو نا تھوڑا سا ہمیں اس پہ سوچنا چاہیے. جو مرد بھی افورڈ کر سکتے ہیں چار شادیاں وہ کریں چار شادیاں، ٹھیک ہے، اور چاروں کو اپنے اپنے گھر لے کے دیں، چاروں کے حقوق پورے کریں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. دیکھیں میں بار بار کہتی ہوں کہ دنیا فانی ہے، سب نے مر جانا ہے، کسی نے یہاں پہ نہیں رہنا. آج ہیں ہم یہاں پہ، کل نہیں ہیں. تو باقی یہ تو دنیاوی لڑائیاں ہوتی ہیں نا کہ میں اس عورت کو نہیں برداشت کر سکتی، میں اس عورت کو نہیں برداشت کر سکتی. یا مرد اپنے سکون کے لیے جب باہر کسی عورت کے لیے جاتا ہے تو کیوں نہیں اس سے نکاح کر سکتا؟ کرنا چاہیے نا نکاح. نکاح کو ہمیں عام بنانا چاہیے کہ نکاح کو ہم عام کریں. نکاح اتنا مشکل ہو گیا ہے کہ پہلے تو عورتیں بولنا شروع کر دیتی ہیں، پھر فیملی والے بولنا شروع کر دیتے ہیں کہ نہیں جی دوسری شادی نہیں کرنی. بھائی دوسری شادی کیوں نہیں کرنی؟ دوسری شادی کیا تیسری بھی کرنی ہے، چوتھی بھی کرنی ہے؟ شادیاں کرنی ہیں آپ لوگوں نے. اب آپ لوگوں نے شادیاں کرنی ہیں اور اس پہ غور بھی کرنا ہے کہ کل تک ہماری بچیوں پہ بھی یہ دن آئیں گے. محترمہ کی باتیں آپ نے ماشاءاللہ سے سن لی ہیں. مجھے تو مفتی طارق مسعود صاحب دامت بر برکات ہم عالیہ کی ان کے لیکچر سے کافی متاثر لگتی ہیں. خیر مفتی طارق مسعود صاحب میرے بھی استاد ہیں، ایک سال ہم نے ان سے پڑھا ہے. جس زمانے میں ہم پڑھتے تھے تو ان کی ماشاءاللہ سے دو شادیاں تھیں اور تیسری کرنا چاہ رہے تھے. تو اس وقت مولانا اسلم شیخ پوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کے پاس، ان کا بڑے لیکچرز بڑے مشہور تھے، جس طرح آج کل مفتی طارق مسعود صاحب کے لیکچرز بہت مشہور ہیں، اسی طرح اس زمانے میں تقریباً میرے خیال میں 2008 کی بات ہے، 7-8 یا 9 ہوگا، تو ان کے لیکچرز بہت مشہور ہوا کرتے تھے. تو اس زمانے میں ایک چائنیز عورت مسلمان ہوئی، تو مفتی طارق مسعود صاحب جو ہمارے کلاس میں، جو ان کے حلقہ احباب میں سے کچھ
हम लोग थे उनको कहा करते थे कि भाई मेरी ख्वाहिश है कि मैं उस चाइनीज़ लेडी डॉक्टर भी थी, MBBS किया हुआ था, उनके साथ शादी कर लूँ। तो मुफ्ती तो मौलाना असलम शुखपुरी साहब रहमतुल्लाह रुमाते थे, मौलाना साहब एक तो आपकी तीसरी शादी की ख्वाहिश है, दो पहले से हैं, फिर ऊपर से आप मौलवी भी हैं। तो उस वक्त मुफ्ती तारिक मसूद साहब इतने मशहूर भी नहीं थे, अच्छे खाते पीते घराने से ताल्लुक़ ज़रूर था लेकिन इतने मशहूर नहीं थे और इतने को लैंड लॉर्ड भी नहीं थे। लेकिन आजकल तो माशाल्लाह से उनका वो कहते हैं ना तोती बोलती है, तो उनका तो माशाल्लाह काफ़ी नाम है। तो अब तो माशाल्लाह अगर वो किसी लेडी डॉक्टर से चौथी शादी भी करना चाहें तो कर सकते हैं, तीन तो माशाल्लाह से अब कर चुके हैं। लेकिन अभी वो उनका एक शिकवा एक वीडियो नज़र से गुजरी थी जिसमें उनका शिकवा था कि मैं चौथी शादी अभी तक मेरी नहीं हो रही। खैर अल्लाह ताला उनको कामयाब व कामरान करे और नेक जज्बे के साथ जैसी कि उनकी ख्वाहिश है उन पर वो पूरे उतरे। तो आज के जो टॉपिक था मेरा उसी पर आता हूँ कि दूसरी शादी से जो औरतें मना करती हैं कि जब कोई औरत ये सुनती है कि उसका शोहर दूसरी शादी करने वाला है, उस वक्त से उस औरत की ज़िंदगी में एक जलजला जो है ना बरपा हो जाता है। फिर दोनों मियाँ बीवी में झगड़े, लड़ाई, मारपीट, गालम गलौज, हद तक कि वो लड़ाई घर से ख़ानदान में चली मुंतकिल हो जाती है और दो ख़ानदानों में लड़ाई हो जाती है। अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि क्या मर्द की दूसरी शादी करना या उसकी ख्वाहिश करना एक गुनाह है, या पहली बीवी पर जुल्म है, या एक के साथ अदल और दूसरे के साथ नाइंसाफ़ी है। अगर हम इन सवालों को शरीयत की मीज़ान पर तोलते हैं तो पता चलता है कि दूसरी शादी या बैक वक्त एक से ज़ायद शादी मर्दों के हक़ में मुबाह है, ना गुनाह है, ना किसी पर जुल्म है और ना किसी के साथ ना इंसाफी है। अल्लाह ताला अगर मर्दों को दूसरी शादी की इजाज़त देता है या एक से ज़ायद शादी की इजाज़त देता है तो अल्लाह ताला ने किसी हिकमत की बुनियाद पर ही दी है ना। तो अल्लाह ताला अगर मर्दों को एक से ज़ायद शादी की इजाज़त ना देता तो कोई मर्द दूसरी शादी की ख्वाहिश भी ना करता। दूसरी शादी पर अमल दरअसल इस्लामी हुक्म की वजह से है। ऐसे में किसी मुस्लिम खातून का अपने शौहर को दूसरी शादी से रोकना शरअन बिल्कुल गलत है। अहदे सहाबा में ऐसी कोई खातून नहीं मिलती जिसने अपने शौहर को दूसरी शादी से मना किया हो या दूसरी शादी के नाम पर हंगामा खड़ा किया हो। हकीकत में दूसरी शादी पा मौजूदा दौर का जो हंगामा है ना वो एक हिंदुआना रस्म और रिवाज और समाज के असर का नतीजा है। इस्लामी मुल्क में आज के पुरफतन दौर में ऐसा हंगामा देखने को कहीं भी नहीं मिलता। ये सिर्फ़ बरसगीर पाक को हिंद में ही होता है, और अरब में चले जाएं, अफ्रीका में चले जाएं, वहाँ पर तीन तीन शादियाँ लड़कों बड़े फ़ख्र से बता रहे होते हैं, ये मर्द है जिसकी तीन शादियाँ हैं, इसकी चार शादियाँ हैं, इसकी दो शादियाँ हैं। और यहाँ पर आ जाओ तो किसी मोहल्ले में अगर किसी ने दूसरी शादी वाला जा रहा तो कहते यही वो खबीस आदमी है जिसने दूसरी शादी की है, इसको इस तरह तारुफ करवाया जाता है चाहे उसकी कोई मजबूरी भी हो। तो अब हर मर्द मुतअद्दिद शादी का मुतहम्मिल भी नहीं हो सकता, ताहम बहुत सारे तअद्दुद अज़वाज की सलाहियत रखते हैं। इन तमाम बासलाहियत मर्दों को अपनी सलाहियत बरोए कार लानी चाहिए। इससे एक दो नहीं सैकड़ों मुस्बत असरात जो है ना वो माशरे पर मुरतब होंगे। और आप ज़रा तअद्दुद अज़वाज की दुनिया में दाखिल होकर सोचें कि क्या फिर कोई निकाह महंगा होगा? बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा, क्योंकि बाप बेटियों की शादी के बोझ तले भी दबा हुआ नहीं होगा। अब किसी गरीब की कोई बेटी घर में बैठी होगी या शादी के लिए दम तोड़ेगी, ऐसा भी नहीं होगा। समाज की माजूर व बदसूरत लड़की शादी के लिए तरसेगी, ऐसा भी नहीं होगा। एक से ज़ायद ख्वाहिश वाला मर्द ख्वाहिश की चक्की में पिसता रहेगा, क्या ये जिना के बढ़ते वाक़यात इससे फिर जो है ना वो भी कम हो जाएंगे? और ज़्यादा उम्र की जो लड़कियां बैठी हुई हैं इंतज़ार में, वो भी उनको भी ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। अब आज के माहौल में शादी इस कदर दुश्वार हो गई है कि एक बाप बेटी की पैदाइश के वक्त से ही उसकी शादी के लिए पाई पाई जमा करना शुरू कर देता है, खसूसन गरीब माँ बाप हैं वो तो ऐसा ज़रूर करते हैं। और मेरा मानना है कि मुसलमान शादी इस्लाम के मुताबिक कर ले और मालदार तबका ईमानदारी के साथ ज़कात निकाला करे तो फिर मुस्लिम समाज में ना गुरबत होगी और ना ही बदअमनी होगी। ऐसा समाज किसी कदर
इस कदर तरक्की याफ्ता होगा कि इसका हर फर्द पुरअमन ज़िंदगी गुजार रहा होगा। अब इतनी लंबी तमहीद इन बहनों को समझाने के लिए बांधी है कि जो दूसरी शादी को अपने हक पर अजाब जो है ना वो समझती हैं। दरअसल ये इस्लामी बहनों की गलत फहमी है और बुरे समाज का एक नतीजा है। हमने इस्लामी समाज बनाया ही कब है, जहाँ इस्लामी पर्दा हो, इस्लामी अखुवत हो, इस्लामी तौर पर तजारत व मामलात हो, नेकी की दावत और बुराई पर नकीर हो। जब समाज में बुराई होगी तो उसके बुरे असरात ज़िंदगी के तमाम मराहल पर पड़ेंगे। लड़कियाँ या बीवियाँ ये सोचती हैं कि दूसरी शादी से हमारा हक मारा जाएगा, हमारे बच्चों की हक तलफी होगी, हमसे शोहर की मोहब्बत कम हो जाएगी और हमारी आज़ादी छिन जाएगी, हमारी ज़रूरतें और शौक़ पूरे नहीं होंगे वगैरह वगैरह। अब ये इनकी सोच है। पहले तो आप ये जहन बनाएं कि दूसरी शादी आपके ऊपर कोई जुल्म या आपके हक के ऊपर कोई अजाब या डाका नहीं है। अगर ऐसा होता तो फिर अकेली बीवी हमेशा नेमत में रहती, ऐसे इसे कोई परेशानी भी लाइक नहीं होती और कभी इसको तलाक भी नहीं होती और अपने शोहर के साथ कभी झगड़ा भी नहीं करते और ना झगड़ा होता, जबकि समाजी हालात इसके बरअक्स हैं। अमूमन अपने समाज में एक ही शादी होती है मगर मियाँ बीवी के दरमियान बहुत तनाजात देखने को मिलते हैं, लड़ाई झगड़े भी होते हैं, रिश्ते टूटते भी हैं, तलाकें भी होती हैं, खुला भी होती हैं, अदालतों में मामलात भी चले जाते हैं, ठीक है ना। ये सब कुछ हम देख रहे हैं। अगर सिर्फ एक बीवी के अंदर ही सब कुछ खुशी होती तो ऐसा कभी ना होता। इसलिए आप ये ना सोचें कि अकेली होने से कोई परेशानी नहीं होती। फिर अपने शोहर की दूसरी शादी पर आपका क्या रवैया होना चाहिए ये भी आपको देखना है। अब इस तनाजुर में सबसे पहली बात यह है कि आपको इस्लाम की बुनियादी मालूमात होनी चाहिए ताकि आप इस्लाम के साए में ज़िंदगी गुजार सकें, आपके शब व रोज़ इबादत व फ़राइज़ की अदायगी में गुजरें, ये आपका अमल होना चाहिए। इसी तरह ज़िंदगी का दूसरा नाम जो है ना वो परेशानी है, इसलिए इसे झीलने का हुनर सीखें। अब ज़रा गौर करने की बात है, पहले वालदेन के घर थी तो कितना खुश थे, शादी के बाद किस कदर मसाइल आ गए। कुछ अगर मसाइल शोहर की दूसरी शादी से पैदा होते हैं तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने हकूक़ और फ़राइज़ को पहचानें और इन्हें बखूबी अंजाम देने की कोशिश करें, कभी आप गमगीन नहीं होंगी भले मसाइल कितने ही बड़े हों। शोहर में दूसरी शादी का ख्याल पाएँ तो देखें कि वो बीवियों में इंसाफ कर सकेंगे और उनकी रिहाइश व अखराजात बर्दाश्त कर सकेंगे या नहीं। अगर हाँ तो इन्हें खुशी खुशी शादी करने दें, फिर आपको किसी बात का दुख नहीं होगा। अब मर्दों को एक से ज़ायद शादी करना जायज़ है, ठीक है, एक बात है, इसलिए आपको दूसरी शादी से रोकना या तलाक का मुतालबा करना बिल्कुल भी सही नहीं है। एक मज़ीद बात तवक्कल व अकीदा से मुतालिक है, वो ये है कि दूसरी शादी पर पहली बीवी सोचती है कि हमारे हिस्से की रोज़ी दूसरी औरत और उसकी औलाद छीनेगी, जबकि अल्लाह ताला ने माँ के पेट में सबका नसीब और रिज्क लिख दिया है, कोई दूसरे का नसीब और रिज्क कोई भी नहीं छीन सकता। कुरान मजीद में आता है वमा मिन दाबतिन फिल अर्ज़ इल्ला अलल्लाह रिज़्क़ुहा, के रूए ज़मीन पर कितने चौपाए हैं कि जो जानवर हैं जो अपना रिज्क जो है ना अपनी पीठ पर लेकर घूमते हैं, कोई भी लेकर नहीं घूमता, अल्लाह ताला ने उनका जो रिज्क लिखा है वो उनको सुबह दोपहर शाम मिल कर ही रहता है। आप इस पहलू से भी गौर करके देखें कि शोहर की ज़ात पर आपका कितना इख्तियार है, क्या वो आपकी ऐसी मिल्कियत है जिस पर किसी दूसरे का अदना सा भी हक नहीं है। तो ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है, शोहर की सारी जायदाद भी बीवी की नहीं है, इसका चौथाई या आठवां हिस्सा है। शोहर के एक लफ्ज़ तलाक से आपका सारा रिश्ता जो है ना वो ख़त्म हो जाता है। अब वो मर्द किसी से शादी करे या आपसे बेपरवाह रहे, फिर दूसरी शादी से रोकना कैसा है इसको ज़रा फिर सोच कर देखें। बसा औक़ात मजबूरी में औरत खुद ही अपने शोहर को दूसरी शादी का हुक्म देती है, मसलन बच्चा नहीं हो रहा या बीमार है या कुछ और मसाइल हैं। इसी तरह इस्लामी बहनों को इन औरतों का दर्द भी महसूस करना चाहिए जिनकी शादी नहीं हो पा रही और वो लाखों में हैं कि इनका रिश्ता इस वजह से नहीं हो रहा कि वो अब बड़ी हो रही हैं और दूसरी शादी का रिवाज नहीं हो रहा और हर कोई इसे मना कर रहा है। सही बुखारी में है कि कुर्बे क़यामत में औरतों की कसरत होगी, और जब हम दुनिया में औरतों की कसरत देखते हैं और बावजूद ये कि लड़कियों का असकात हो रहा है, ऐसे में तमाम औरतों के साथ इंसाफ
उसी वक्त मुमकिन है जब मर्द हजरात एक से ज़ायद शादियां करेंगे। सैयदना अनस रजी अल्लाह ताला अनस से मरवी है कि तुम में से तो मैं तुमसे एक ऐसी हदीस बयान करूंगा कि मेरे बाद कोई इसे नहीं बयान करेगा। मैंने ये हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी कि ला तकूमु सातु व इम्मा कौल मिन अशराति साति अन युरफाल इल्म व यज़हर अल जहल व युशरब अल खमर व यज़हर अल ज़िना व यक़िल अर रिजाल व यक्सुर अन निसा हत्ता यकून लिल खम्सीन इमरातन अल क़य्यिम अल वाहिद। सही बुखारी की हदीस है कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी, या यूँ फरमाया कि क़यामत की निशानियों में से है यह है कि इल्म दीन दुनिया से उड़ जाएगा, जहालत फैल जाएगी, शराब बकसरत पी जाने लगेगी और जना जो है ना वो फैल जाएगा, मर्द कम हो जाएंगे और औरतों की कसरत होगी और हालत यहाँ तक पहुँच जाएगी कि 50 औरतों पर एक ही खबर रखने वाला मर्द रह जाएगा। अब जब कोई औरत इस नीयत से अपने शौहर को दूसरी शादी करने का हुक्म देती है कि किसी मजबूर वाला चाल औरत का भला हो जाए तो इस पर अल्लाह की तरफ से अजर का मुस्तहिक होगी। इसमें कोई शुबा नहीं है कि एक शख्स की ज़िंदगी में एक से ज़ायद बीवी हो तो उसके यहाँ ज़्यादा मसाइल होंगे, मगर बीवियों को इन सारे मसाइल से क्या वास्ता है। इन्हें बग़ैर खर्च के महज अमूर खानदारी सर अंजाम देना है, जबकि कफालत से लेकर तमाम आयली मसाइल का ज़िम्मेदार वो मर्द होता है। मसलन बीवी बच्चों का ख़र्चा, रिहाइश, तालीम और तरबियत, इलाज व मालजा वगैरह सब कुछ ये मर्द के ज़िम्मे हैं कि उसने ये पैदा करके देने हैं, चाहे एक बीवी हो, चाहे दो बीवियाँ हों, चाहे तीन हो, चाहे चार हों, और उन सब की औलादें भी। अब दूसरी शादी के बाद परेशानी इस बात से बढ़ती है कि पहली बीवी अपनी सौकन को अपना दुश्मन समझ लेती है। सौकन आपकी दुश्मन नहीं है, इसे अपनी बहन समझें और जिस तरह शोहर से प्यार करती हैं अपनी इस बहन से प्यार करें। इस तरह दोनों की ज़िंदगी हंसी और खुशी गुजरेगी, बल्कि दोनों बहनें घरेलू काम में एक दूसरे को दोस्त समझ लें तो घर भी संवर जाएंगे और दोनों अलहदा रहते हों तो तब मसाइल भी ज़्यादा नहीं होंगे, अलहदा उनको कमरों में और अलहदा घर कर लें। आप अगर ये जान लें कि शोहर के दिल में दूसरी शादी का ख्याल पैदा हो जाने से ये ख्याल और भी पुख्ता होता जाएगा, जब जब आप मना करेंगे और झगड़ा लड़ेंगे या झगड़ा करेंगे, दूसरी शादी से रोकने का आपको इस्लाम ने इख्तियार नहीं दिया, जबकि मर्द को दूसरी शादी करने का इख्तियार दिया है। अब आप गौर करें कि दूसरी की शादी के मामले में इस्लाम के मुताबिक रवैया किसका है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि आप शोहर को उस वक्त दूसरी शादी से रुकने का मशवरा दे सकती हैं जब उसमें दूसरी शादी की शर्तें ना पाई जाती हों, और वो ये कि दूसरी शादी के लिए दो बीवियों के दरमियान अदल और दोनों का माशी कफालत की जिम्मेदारी अदा करने से शोहर जो है ना वो कासिर हो, क्योंकि शादी के लिए अदल शर्त अव्वल और फ़र्ज़ का दर्जा रखती है। इसके अलावा बीवी के लिए ये हक़ नहीं है कि वो उसको रोके, और अब तो कानून भी बन चुका है पाकिस्तान में, तो इसलिए बेहतर यही है कि बीवियां अपने शोरों को बखुशी इजाज़त दें, चे जाए कि उनको फिर अदालतों के चक्कर लगाना पड़े और जिससे आपकी आयली और ख़ानदानी ज़िंदगी मुतासर हो। वमा अलैना इल्लल बलाग, अस्सलामु अलैकुम।